मूत्र संबंधी कोई भी रोग हैं, ये इलायची के द्वारा इसमें बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। पेट की गैस इत्यादि के लिए भी यह इलायची बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित हुई है। इसलिए इलायची को अपनी रसोई में जोड़िए, अपने भोजन में जोड़िए। भोजन करने के बाद में आप इलायची लीजिए और यह इलायची ज्यादा तरह से आपकी पेट की समस्याओं को एकदम खत्म कर देगी। सर्दी, खांसी, जुकाम में भी ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। इलायची बहुत ज्यादा मात्रा में तो ना लें, लेकिन इसको आप अपनी भोजन की डिश में, भोजन की डाइट में आप इसको लेना शुरू कर दें। इलायची मैंने भी लेना शुरू कर दिया है। इलायची पेट में गैस नहीं बनने देगी। भोजन जो आपने किया है उसके पाचन के लिए ये बहुत ज्यादा जबरदस्त है।